यूट्यूबर विक्रम भंडारी रॉड राजा। आप देख रहे हैं मेरे सामने पे लेपर्ड किंग ओरिजिनल कारसार 20 रुपये का पटाखे का पैकेट है और बहुत बढ़िया से इसमें फैसिलिटी है, माचिस बनी हुई है। और मुझे आज पता चला कि इसके अंदर जो फैसिलिटी है, मैं माचिस और लाइटर खरीद रहा था जिसमें मुझे 11 रुपये का ज़्यादा पे करना पड़ रहा था पटाखे फोड़ने के लिए। इसी में माचिस थी और इसमें ये ऐसे करके है, जिस साइड ये वाइट रंग का होगा, अगर कोई भी इसको फोड़ते हैं तो वाइट रंग से नहीं, ये पीले रंग का जो है, पीले रंग का इसको ऐसे कर देना है और ऐसे रख देना है। बहुत हैप्पी दीपावली सभी को। आप देख रहे हैं इस तरह के पटाखे, काफ़ी बढ़िया से साउंड है, बहुत अच्छा, आप भी लीजिए। तो इस तरह का पटाखे का पैकेट है, बहुत बढ़िया। हैप्पी दीपावली। जय हिंद, जय देवभूमि उत्तराखंड। तो जय हो। यूट्यूबर विक्रम भंडारी रॉड राजू। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। जियो यूट्यूबर विक्रम भंडारी रॉड राजा। एक छोटा सा सेलिब्रेशन इन माई स्वीट होम इंडिया। स्वच्छ रहें, मस्त रहें और यूँ खिलखिला